बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पास ये स्टेबलाइज़र रिपेयर के लिए आया हुआ है। तो ये जो है, इसका ना कोई टाइमर काम कर रहा है, ना बिल्कुल डेड है, और सप्लाई ले तो रहा है मगर आउटपुट नहीं कर रहा। और इसमें जो है ना, ये वाला टाइमर ऐसी लगा हुआ है, ये वाला 555, और ये भी रेक्टिफायर भी जला हुआ है। और आगे सप्लाई भी इसकी चेक करते हैं, ये तो ठीक है क्योंकि इसको 5 वोल्ट सप्लाई दे रहा है। तो ये रीना वाले जो होते हैं ना, ये वही है। और इसको जो है निकालते हैं और देखते हैं कि हमारा ये जेना डायोड ख़राब हैं या सही हैं। ये 6.2 वोल्ट का है और ये 12 वोल्ट का है, और ये रजिस्टेंस जो है 1K की है। और ये जो है यहाँ पे लिखा हुआ नीचे तो C1815 है, मगर C2331 लगा हुआ है। और इसको निकालते हैं और देखते हैं कि हमारा मसला जो है इसी में है या कहीं और है। और इसको निकालते हैं। इसको निकाल रहे हैं। तो इसको निकाल लेते हैं पहले, और उसके बाद में देखते हैं कि ये हमारा जो है इसी में मसला था या किसी और क्योंकि ये किसी और सर्किट से निकालते हैं, इस सर्किट से निकालते हैं। और ये भी लगा कर देखते हैं। और मेरा तरीका निकालने का ये है, ये देखें, ये एक तरह निकाल लिया तो दूसरा इस साइड से निकाल लिया। तो इसको लगाने के बाद देखते हैं कि क्योंकि अक्सर जो है ना सप्लाई पूरी नहीं होती, तो इसी वजह से भी टाइमर वगैरह काम नहीं करता। और आपको मैं जुगाड़ भी इसका बताऊंगा कि अगर आपसे नहीं हो रहा तो आपने क्या करना है, ठीक है ना। ये भी आपको मैं बताऊंगा कि आपने इसके साथ कौन सी ट्रिक लगानी है। और इसके वोल्टेज वगैरह भी आपको मैं चेक करके दिखाऊंगा। और अभी जो है इसको जो है अभी सप्लाई देते हैं और वोल्टेज चेक करते हैं कि आया हमारे वोल्टेज बने या नहीं बने। ये तो यहाँ से आ गया वोल्टेज। तो ये जो है ये कैपेसिटर, ये वाला कैपेसिटर इसी का है। तो ये टक करता है, तो ये सप्लाई जो है वो दूसरे वाली ठीक है, जो बड़ी सप्लाई नहीं होती वो तो ठीक है। अभी जो है तो ये सप्लाई भी ठीक हो गई है। अभी देखते हैं कि हमारा टाइमर काम करता है या नहीं। हाँ, अभी टाइमर भी काम कर रहा है और ये आउटपुट भी निकालेगा। और मैं आपको इसकी जो है ना पूरी तफसील बताऊंगा कि आप यहाँ पे TPs का ट्रांजिस्टर लगता है, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि इसका नंबर क्या है। हाँ, इसका नंबर है 2137
नीचे जो है वो लिखा हुआ है D313, ठीक है। और इसको रेगुलेट करने के लिए जो है ना ये 6.2 वोल्ट की ज़ीनर दी गई है, क्योंकि इसको जो है ना 5 वोल्ट जो है ना ये मुहैया करता है, यानी कि प्रोवाइड करता है। तो ये हो गया। और ये जो है ये इसकी बेसिंग है, ये सारी बेसिंग है इसकी। ये 3 रिले हैं तो इनकी 3 की बेसिंग है। और ये वैरिक है इसकी, और ये वैरिक है, ये घुमाएंगे तो ये अप डाउन होता है, ठीक है। और मैं आपको दिखाता हूँ कि ये ट्रांजिस्टर जो है ना ये और इसको यहाँ पे इन्होंने जो है मिला दिया है। अब जैसे ही इसको करेंगे तो ये टक करके स्टार्ट हो जाएगा, जल्दी में स्टार्ट हो जाएगा। ये देखें, ये इसकी बेसिंग पे ये एक हो गई, ये दूसरी हो गई, ये तीसरी हो गई। ये 3 पिनें जो है ना ये बेसिंग के लिए इनको ऑटो पे लगाती हैं। और ये जो है इसका 555 AC है, तो मैं ये निकाल लेता हूँ आपके सामने। और दूसरा यहाँ पे लगा लेते हैं और देखते हैं कि ये मेरे वाला सही है या नहीं है। और इसको जो है अभी सिलाई देते हैं, ये टक हो गई तो ये भी ठीक है, ये भी ओके है, ये बिल्कुल ओके है। और ये भी ओके है 555। और ये जो होती हैं 2, ठीक है, ये ओवर वोल्टेज पे काम करती हैं। ओवर वोल्टेज पे ये इसको ऑफ भी कर सकती हैं। अगर आपने ओवरलोड लगाया तो तब भी ये जो है ये टक करके इसको जो है ना स्टैंड बाई पे ले आती हैं। तो इनका ये मसला है। देखें ये जो आउटपुट निकली हुई है ना तार, ये वाली येलो वाली, तो ये इनसे ही निकली हुई है, इन्हीं रिलेओं से ही निकली हुई है ये इससे। क्योंकि ये जब भी इसके ऊपर आप ओवरलोड करेंगे तो ये जो है ये बंद हो जाएगी, ठीक है। और इसकी सेंसिंग कहाँ से आती है? सेंसिंग यहाँ से आती है, इस जगह से। और ये सेंस कराते हैं कि ओवरलोड हो रहा है या नहीं हो रहा। और ये बहुत ही अच्छा है, देखा है, रीना जापान इलेक्ट्रिकल कंपनी लिखा हुआ है। तो माशाल्लाह ये जो है बस इसी में ये वाला ही ख़राब था। तो अभी जो है मैं आपको इसके वोल्टेज चेक करके भी दिखाता हूँ कि इसमें आपने कौन कौन से वोल्टेज चेक करने हैं, तो आपको पता चले कि हमारा जो है, देखें टक किया है इसने, तो यहाँ पे जो है ना देखें यहाँ पे 12 वोल्ट बन गए।
और यहाँ पे अभी वोल्ट नहीं बने होंगे, देखा, ये बढ़ेंगे ज़रूर, देखें ये टाइमर काम कर रहा है ना, 1 2 3 4 5, तो ये बढ़ते रहेंगे, अभी 2 हो जाएंगे। तो अभी जब इसको मैं टक कराऊंगा तो देखें यहाँ पे वोल्टेज जो है 7 वोल्ट 8 वोल्ट बिल्कुल ओके आ गए, और हमारी सप्लाई जो है बिल्कुल ओके आ गई। और यहाँ पे देखते हैं कि हमारी सप्लाई भी निकली या हम ऐसे ही खुश हैं। तो माशाल्लाह 215 वोल्ट जो है वो कर रहा है। और मैं आपको एक दिखाता हूँ कि यहाँ पे जो है ना, ये इसको मिल रहे हैं, ये देखें ये निकाल रहा है 5 वोल्ट, और इसको मिल कितने रहे हैं सेंटर पे, मिल कितने रहे हैं, तो इसको 11 वोल्ट मिल रहे हैं। और ये जो है ये यहाँ से 5 वोल्ट 6 वोल्ट निकाल रही है, देखें ये 5 वोल्ट निकाल रही है, ये एसी की पिन नंबर इस पे है। और अभी जो है मैं आपको दिखाता हूँ कि ये बेसिन काम नहीं कर रही और ये भी नहीं कर रही, क्योंकि अभी जो है ना वोल्ट सप्लाई मेरे पास पूरी है, तो कोई भी काम नहीं कर रही यहाँ पे, तो सारी ही बंद है। जैसे ही ये 180 से नीचे आएगा तब ये जो है ये एसी जो है सेंस करेगा यहाँ से, और ये जो है रिले ऑन ऑफ करना शुरू ऑटो पे आ जाएगा, और रिले को ऑन करता जाएगा कि अभी जो है फलां रिले फलां रिले, तो ऐसे ही ये काम करती है। और इसकी सेंटर पे ये देखें ये 10 वोल्ट पे ऑन हो गया है। और अभी जो है अभी इसको ऑफ करते हैं और दोबारा ऑन करते हैं, तो अभी जो है टाइमर ने काम नहीं किया। मैं आपको इसका टाइमर भी दिखाता हूँ, ये देखें, और मैं जैसे ही इसको ऑन करूँगा तो ये बत्ती ऑन हो जाएगी, ठीक है। अभी दोबारा आपको दिखाता हूँ, ये ऑन हुई, ठीक है, ये बंद है, अभी देखें ये ऑन हो गई, तो ये जो है बिल्कुल रिपेयर हो गया है। और इसमें बस मसला वही था जो मैंने आपको बताया है कि इसमें सिर्फ़ और सिर्फ ये वाली जो एक रेक्टिफायर है वो ब्लास्ट हुई थी, पता नहीं कैसे हुई, ये होती नहीं है मगर फिर भी ब्लास्ट हो गई। और इसके कनेक्शन भी मैं आपको बताता हूँ कि आप अगर कोई आपके पास आ जाए तो आपने कनेक्शन कौन से करने हैं। तो ये तो इसके 12 वोल्ट हैं, ये इसके 12 वोल्ट हैं, ठीक है। ये जो है ये वाली ये न्यूट्रल है इसकी, ठीक है, जो अंदर से लगी होगी ना, अंदर से वो न्यूट्रल, ये एक फेज़ हो गया, दूसरा फेज़ हो गया, तीसरा हो गया और चौथा फेज़ हो गया, ठीक है। ये 4 फेज़ होंगे। और आपने जो है ना मेरी एक बात याद रखनी, ये 2 कनेक्शन जो है अंदर वाले ये उल्टे लगते हैं, यानी कि ये वाला जो है, ठीक है, ये वाला यहाँ पे लगता है और वो वाला यहाँ पे लगता है। ये देखें ये अंदर में है, ठीक है, अंदर में है, तो ये यहाँ पे होना चाहिए था, ठीक है, ये अंदर में है तो यहाँ पे होना चाहिए, क्योंकि ये जो है ये है फिर ये है और ये है, तो इसके बाद ये यहाँ पे आना था, तो उन्होंने नहीं लगाया और ये तीसरी जगह पे लगाया, और तीसरी जगह वाला जो है दूसरी जगह पे लगा दिया। तो आप ज़रा गौर से देखें, क्योंकि ये ऐसे ही मैं आपको दिखाता, ये
अंदर है और ये बाहर है, ठीक है। तो ये उल्टे ही लगते हैं, ये 2 कनेक्शन उल्टे ही लगते हैं, और यहाँ वाला यहाँ पे लगता है और यहाँ वाला, यानी कि ये वाला जो है ना इस जगह पे आएगा, ये वाला इस जगह पे आएगा। तो ये भी ऐसे हुआ है, क्योंकि जब वो रिवाइंड करते हैं तो वो अपने तरीके से करते हैं। तो हम कभी अगर भूल जाए निकालना तो बस हमें इतना है कि ये 2 उल्टे करने पड़ते हैं। तो ये कनेक्शन है इसके। और अभी जो है इसको बिठाते हैं, ये बहुत मसला बन जाता है इसको बिठाना भी। क्योंकि क्लोज जगह होती है ना, तो इसको बिठाना भी एक मसला बन जाता है। ये आम स्टेपलाइज़र जो बनाते हैं ना हम या आप बनाते हैं, ये उससे हटकर इसकी जो है रिवाइंडिंग भी हट के है और ये कनेक्शन भी इसके हट के हैं, और इसके कनेक्शन भी हट के हैं। क्योंकि मैंने आपको बताया ना कि इसके कनेक्शन इस तरह हैं, तो आपने क्या करना है कि बस उसी तरीके से जो है ना 2 कनेक्शन इसके उलट कर देने हैं। जब आप 2 कनेक्शन इसके उलट करेंगे तो आपका जो है ये अच्छे तरीके से वर्क करेगा। नहीं तो आप जो है वो पीछे से जो सीरीज़ है ये फुल जलाता है। अगर आपने इसके कनेक्शन ये यानी कि उल्टे कह लें, उल्टे नहीं लगाए तो ये बल्ब जो है सीरीज़ फुल जलाएगा और आप परेशान रहेंगे कि इसमें कोई ना कोई जारीमेंट में कोई मसला है या कोई सर्किट में है, तो आप परेशान रहेंगे। तो आपने यही करना है जो मैंने आपको बताया है। और उसके जो 2 कनेक्शन आपने वो उल्टा देने हैं। हाँ, ये वाले कनेक्शन जो हैं 2 उल्टा देने हैं, ठीक है। आपने अगर सीधे सीधे लगा दिया ना, सीधे नहीं लगाने, ये वाला जो कनेक्शन है यहाँ पे, यहाँ वाला यहाँ पे, ठीक है। तो बाकी कनेक्शन जो हैं वो सीधे सीधे आएंगे, ये पहला, दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, और ये जो है इसकी 12-15 वोल्ट की सप्लाई होती है। और ये इसके मीटर वगैरह हैं। और ये वैरिक जो है ना, आपने इसको नहीं छेड़ना रिपेयर के दौरान, आपने इसको बिल्कुल नहीं छेड़ना, क्योंकि शायद आपसे ये दोबारा सेटिंग में ना आए। तो आपने इसको नहीं छेड़ना, बिल्कुल नहीं छेड़ना। जब आपका इसमें काम हो तो आप छेड़ें, वरना इसको ना छेड़ें, क्योंकि ये बहुत मुश्किल से जो है ना ये ऑटो पे आती है। और अभी जो है इसको दोबारा कनेक्शन लगाते हैं और देखते हैं। तो माशाल्लाह ये देखें, ये चल गया है। तो ये बिल्कुल ओके हो गया है, बिल्कुल ओके हो गया है। और देखें, दोबारा बंद करके मैं आपको दिखाता हूँ। और ये बत्ती ये जलेगी, तो ये जो है बिल्कुल ओके हो गया है। और इसको जो है अभी नट वगैरह लगाते हैं और कस्टमर को डिलीवर कर देंगे। अगर आपको समझ ना आए तो सर मेरा यूट्यूब पे जो चैनल है जो आप देख रहे हैं, तो उसमें जो है मेरा कॉन्टैक्ट नंबर भी लिखा हुआ है, तो आप उस पर भी मुझसे रब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सअप पे भी, व्हाट्सअप का नंबर भी दिया है, उस पर भी रब्ता कर सकते हैं कि फ़लाँ मसला है स्टेबलाइज़र में और फ़लाँ मसला है। तो आपने इन चीज़ों का ख्याल रखना है जो मैंने आपको बताई, कि आपने जो है उस वैरिक को नहीं छेड़ना बिला वजह। यानी कि अगर आपके पास रिपेयर के लिए आया हुआ है स्टेबलाइज़र, तो आपने उस वैरिक को नहीं छेड़ना, ठीक है। आपने रिले तब्दील करनी है कर लें, और जो कुछ भी करना है कर लें। तो आपने जो है ना उस वैरिक को बिल्कुल नहीं छेड़ना।
हाँ, अगर कोई ज़रूरत हो तब आप छेड़ें, ठीक है ना, कोई ज़रूरत हो तो तब आप छेड़ें, तो नहीं तो वरना उसको ना छेड़ें। तो आप मेरे लिए दुआ करें, मैं आपके लिए दुआ करता रहूँगा। अगर कोई भी मसला हो तो आप मेरे से पूछ सकते हैं, कोई सा भी मसला हो तो। आप अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।